दुनिया के 3 सबसे खतरनाक पक्षी। नंबर 1, जाइंट पेट्रियल। पक्षी की खोपड़ी ज्यादातर खून से रंगी होती है और ये पक्षी शिकार करने में इतना एक्सपर्ट है कि अपने शिकार को पलक झपकते ही मार देता है और उसको नोच नोच कर खा जाता है। ये पक्षी ज्यादातर साउथ अफ्रीका की तरफ पाया जाता है। नंबर 2, यूरोपियन वाल्टर। ये गिद्धों की प्रजाति में सबसे बड़ा गिद्ध होता है। ये गिद्ध कभी भी खुद शिकार नहीं करता और ये मरे हुए जानवर, सड़े गले हुए जानवरों को खाता है, लेकिन अब ये विलुप्त होने की कगार पर खड़े हैं। नंबर 3, कोसोवेरिस। ये पक्षी इतना जानलेवा होता है कि इंसानों से भी लड़ने के बारे में एक बार भी नहीं सोचता और इसकी 3 किक किसी इंसान की जान लेने के लिए काफी होती हैं और ये बहुत ज्यादा गुस्सैल होते हैं।